थ्रेसर पे चल रहा है जॉन डियर 5205 दोस्तों। अंकित भाई है। ट्रैक्टर तो बरियार ऐसा चला रहा है कि थ्रेसर का बेल्ट स्लिप करने लग रहा है, लेकिन ट्रैक्टर नहीं दब रहा है। यही खासियत है जॉन डियर की, आप लोग देख सकते हैं। काटा भी दिखाएंगे मीटर का, कितने आरपीएम पे चल रहा है। स्लिप कर रहा है बेल्ट, ट्रैक्टर तो नहीं दब रहा है। हल्का, अब सभी गाड़ी कुछ न कुछ दबती है कोई भी काम में। पंद्रह पे चल रहा है।